हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज आपके लेके आई मैं व्रत वाले आलू चाट, रोस्टेड मखाने। चलिए फिर बनाते हैं आलू चाट। सबसे पहले एक मैंने पैन, इसमें डाला 1 चम्मच घी। अगर आप व्रत में बना रहे तो घी ही का यूज़ करें, नहीं तो आप ऑयल भी ले सकते हो। देखिए फ्रेंड, घी हमारा यहाँ ना गर्म हो चुका है, तो हम जैसे ही हमारा घी गर्म हो इसको इसमें डालेंगे जीरा। जीरा हमारा चटकने लगा, इसका इसमें डालेंगे करी पत्ते। आप करी पत्ता डालना चाहो तो डाल सकते हो, करी पत्ते से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। करी पत्ता डाला है, इसका इसमें डालेंगे बारीक चॉप किया हरी मिर्च। हम व्रत के लिए बना रहे इसलिए हरी मिर्च डाला है। अगर व्रत के लिए ना बनाओ तो आप यहाँ प्याज लहसुन का भी यूज़ कर सकते हो। सेम इसी तरह बनाना है। व्रत के लिए ना बनाओ तो इसका इसमें डालें मैंने कच्चा मूंगफली लिया है। जैसे मूंगफली को ना रोस्ट करना है, चलाते हो स्लो फ्लेम पर मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे। बहुत ही जल्दी इजी तरीके से रोस्ट हो जाएगी हमारी मूंगफली। देखिए फ्रेंड, हमारी मूंगफली ना ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुकी है। इसका मैं लिए टमाटर, टमाटर को ना बारीक चॉप कर लिया है। टमाटर को ऐड कर लेंगे। टमाटर को ना हमें सॉफ्ट करना है, अच्छे से मिक्स चलाते हुए। इसका इसमें डालेंगे टमाटर में नमक। नमक ना मैं सेंधा नमक यूज़ किया यहाँ मैंने, क्योंकि व्रत के लिए तो यहाँ सेंधा नमक ही यूज़ करेंगे। टमाटर नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब ना टमाटर को हम यहाँ ना ऐसे ढक देंगे, कवर कर देंगे लिड से ना, टमाटर जिससे जल्दी सॉफ्ट हो जाए। 1 मिनट के लिए ना इसे मैंने कवर कर दिया है। देखिए फ्रेंड, देख सकते हो टमाटर कितनी जल्दी हमारे सॉफ्ट हो गए, कितनी जल्दी। इसे मिक्स कर देंगे। इसके बाद ना मैंने आलूओं को ना पहले ही बॉईल करके ना छील कर कट कर लिया है। आलू को यहाँ मिक्स कर देंगे। और अब लाल मिर्च डालना चाहो, काली मिर्च डालना चाहो तो डाल सकते हो। इसका इसमें डाला है मैंने हरी धनिया की पत्तियाँ। देखिए हमारी, देखिए फ्रेंड, देख सकते हो हमारी चटपटी सी आलू चाट बन के तैयार है। वो भी कितनी जल्दी आप खा सकते हो। व्रत बना के, व्रत या बिना व्रत के भी खा सकते हो। काफ़ी टेस्टी बनती है। देखिए आप देख सकते हो। देखिए फ्रेंड, अब करते हैं अपने आलू चाट को सर्व। देखिए कितनी चटपटी सी आलू चाट बन के तैयार है। बहुत ही जल्दी है। बना के खाएं और खिलाएं सभी को। प्लीज़ फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। वीडियो पर नए हो ना तो बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, जिससे ना आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन झट से आपके पास पहुँचे। देखिए फ्रेंड, देखने में कितनी अच्छी लग रही है। आप इसे चाय के साथ ऐसे भी खा सकते हैं, आप चिपटी के पराठे पूड़ी के साथ भी खा सकते हो। काफ़ी अच्छी लगती है खाने में चटपटी सी चाट हमारी। चलिए फ्रेंड, अब बनाते हैं हम अपने मखाना रोस्टेड मखाने बनाते हैं। यहाँ लिया मैंने घी। घी हमारा गर्म हो चुका है। इसका इसमें डालेंगे जीरा। आधा चम्मच जीरा डाला है मैंने यहाँ पर। इसका देखा ना करी पत्ते डाले मैंने। और इसका इसमें एक हरी मिर्च को ना बीच से कट कर दिया मैंने। हरी मिर्च डालेंगे, सबको अच्छे से चटकने देंगे। हरी मिर्च हमारी अच्छे से भुन चुकी है। और उसका इसमें डालेंगे मूंगफली। यहाँ कच्चा मूंगफली, आप चाहो या काजू बादाम या कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हो, या जो भी आपको पसंद है इसमें डाल सकते हो, रोस्ट कर सकते हो। देखिए फ्रेंड, मूंगफली हमारी रोस्ट हो चुकी है। इसका इसमें डालेंगे हम अच्छे से ना रोस्ट। पहले ना मूंगफली को अच्छे से रोस्ट करना है। इसका जैसे हमारी मूंगफली रोस्ट हो ना, इसका इसमें जो हमने मखाने हैं, मखाने को डालेंगे। गैस का फ्लेम कर देंगे, स्लो कर दिया है। मखाने डाल के ना मखानों को ना हमें रोस्ट करना है। देखिए बहुत ही जल्दी हमारे मखाने रोस्ट हो जाएंगे। चलाते हुए से चलाना है, जिससे मखाने हमारे जले ना। हमारा पैन गर्म है इस टाइम। मखाने को ना करारे होने तक हमें अच्छे से रोस्ट करना है। चलाते हुए देखिए फ्रेंड। और आप में कुछ और भी ऐड करना चाहते हो यहाँ पर काजू वगैरह तो डाल सकते हो। काफ़ी अच्छा टेस्ट और आएगा मखानों में। इसके इसमें डाला है मैंने सेंधा नमक। व्रत के लिए बना रही इसलिए फ्रेंड, इसमें ना हमने कोई भी नींबू वगैरह नहीं डाला। आप चाहे खाते हो व्रत में नींबू तो डाल सकते हो। लाल मिर्च, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दिया मैंने। नींबू खाते हो अमचूर पाउडर या नींबू डाल सकते हो, उसमें काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। या चाट मसाला जो भी डालना चाहते हो डाल सकते हो।
बट यहाँ मैंने कोई भी चीज़ यूज नहीं की क्योंकि ये व्रत के लिए या धनी पत्ती डाल के हमारी रोस्टेड मखाने बन के तैयार है। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, 2 से 3 दिन खा सकते हो, बना के चाय के साथ खाएं, काफ़ी अच्छे लगते हैं, टेस्टी लगते हैं रोस्टेड मखाने हमारे। देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हैं, देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। चाय के साथ सुबह या शाम खा सकते हो, 9 दिन व्रत में कभी भी बनाएं, कभी भी खाएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय। फिर मिलते एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।